हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं घर पे ही एक लैपटॉप रिपेयरिंग के लिए आया था, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसके ऊपर एक वीडियो ही बनाते हैं। इसमें हमने SSD सेट करनी है। वैसे ये i5 लैपटॉप है 8 जनरेशन का, तो इसके अंदर एक M2 स्लॉट होना चाहिए था यहाँ पर। तो देखो कंपनी ने इसके अंदर M2 स्लॉट दिया ही नहीं है, तो अब मजबूरी में मुझे इसमें कैडी के साथ एक SSD सेट करनी पड़ेगी। कैडी में मार्केट से लेके आया, तब इसमें SSD लगाते हैं। मैंने इसका खोलने का प्रोसीजर आपको नहीं बताया, लेकिन मैं इसको बंद करते टाइम आपको इसका पूरा प्रोसीजर बताऊँगा, तो देखते रहें। तो ये आपकी हमारी SSD है। मैंने इसके नट वगैरह यहाँ से ओपन कर लिए हैं इसके, और यहाँ भी चारों नट थे मैंने ओपन कर लिए। तो मैं इसको निकाल लेता हूँ, क्योंकि आपको SSD की जगह पर SSD लगानी पड़ेगी, और ये हमारा कैडी के अंदर फिट होगा। इसको अपने प्यार से ओपन कर लेना है। इसको रख देते हैं और एक SSD लगाते हैं। मॉडल होते हैं उनमें ये 9.5 mm की कैडी आती है। ये 9.5 इसको SSD जो है इसमें स्क्रू भी मिलते हैं साथ में, एक स्क्रू ड्राइवर साथ में फ्री होता है। सस्ती मिल जाती है, 200-250 रुपये का आपको कैडी अवेलेबल हो जाता है। इसको एक बार बंद करके चेक कर लेते हैं कि ये कनेक्टिविटी ठीक हुआ या नहीं हुआ। ओपन करने के लिए बस अगर स्क्रू ड्राइवर से आप इसे ओपन करेंगे तो इजीली ओपन हो जाएगा। बस आपके स्क्रूज को भी ओपन होने चाहिए। कीबोर्ड भी मैंने निकाला था, कीबोर्ड भी निकालना पड़ता है।
मैंने नेट नहीं लगाए हैं, नेट भी लगाने बाद में लगाऊंगा। एक बार मैं इसे चेक कर लेता हूँ, ऑन करके देख लेते हैं कि डिस्प्ले आ रहा है। और SSD हमारी लगी है, हमारी अच्छा हो जाएगी। कंट्रोल रीड से रिस्टार्ट, इसमें SSD लगी है। मैं इसको पेन ड्राइव के थ्रू मतलब विंडो इंस्टॉल करके चेक कर लेता हूँ क्योंकि बायोस में नहीं जा रहा। मैंने इसे ऑन किया और अलग से इसके बायोस में क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखने मिलेगी HP की कंट्रोल लगी हुई है। इसने 128 GB जो SSD थी 119 GB आपको यहाँ पर दिखा रही है। इट मीन्स हमारी जो SSD है वो यहाँ पर कनेक्ट हो चुकी है। अब जो हमारा हार्ड डिस्क है उसको कनेक्ट करना है हमने बाद में है, पहले नहीं करना है। अदरवाइज इनमें सेटिंग का समझ में नहीं आता कि वो SSD लग गई है या नहीं लग गई है। तो अब ये हमारा हो गया है। अब इसको मैं विंडो इंस्टॉल करते हैं इसको। अब यहाँ पर न्यू में गया, इसका हमें जो पार्टीशन फिर से क्रिएट करना पड़ेगा। अप्लाई किया और ओके करें। देखो यहाँ पर इसने पार्टीशन इसको बना दिया। अब इसे हम यहाँ से फॉर्मेट करेंगे और फॉर्मेट करके इसके अंदर एक बार पहले से विंडो इंस्टॉल कर लेते हैं। फिर आपको मैं इसमें हार्ड डिस्क लगा के फिर सेटिंग बताऊंगा कि इसको हार्ड डिस्क कैसे लगानी है। कंप्लीट विंडो इंस्टॉलेशन भी देख लेते हैं क्योंकि विंडो इंस्टॉल करनी तो है ही। एक बार आप इसी गाने इसको सीख भी जाओगे। तो ये 100 तक होगा, इतना थोड़ा रेस्ट करते हैं। यूनाइटेड स्टेट यस करना है। इंग्लिश इंडिया यस। स्किप लिमिटेड। यहाँ पर आप यूज़र नेम दे दें। मैंने इसमें दे दिया पासवर्ड देना चाहते हैं तो पासवर्ड दे सकते हैं, अदरवाइज आप नेक्स्ट करें। ये आपकी कंप्लीट विंडो इंस्टॉल हो चुकी है। अब एक बार मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। आपका जो दिस PC का आइकन यहाँ पर नहीं है तो उसके लेके आने के लिए आपको राइट क्लिक करें, पर्सनलाइज में जाए, यहाँ पर आप थीम पे क्लिक करें, डेस्कटॉप आइकन सेटिंग, यहाँ पर आप कंप्यूटर पर क्लिक करेंगे तो आपको दिस PC आइकन जो है वो डेस्कटॉप पर आ जाएगा। ओके करें, यहाँ से क्लोज करें। देखो यहाँ पर आ गया। अब इस पर डबल क्लिक करके मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर सिर्फ हमारी SSD लगी हुई है, एक पार्ट दिखा रहा है। तो अब मैं इसमें SSD को कनेक्ट करके आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से कनेक्ट होगा और फिर चेक करेंगे इसमें आई या नहीं आई। ठीक है, तो देखते हैं। मैं इसे शट डाउन कर देता हूँ। अभी जो हमारी कैडी थी इसको हम डिग्री में यहाँ पर सेट कर देंगे।
फिक्स नहीं कर रहा हूँ, एक बार मैं चेक करूँगा। ये लग रहा है आप लगा देखते हैं एक बार। देखो यहाँ पर हमारी जो SSD है वो भी यहाँ पर कनेक्ट हो चुकी है और हमारी SSD भी। तो इस तरह से हमारा जो कैडी मैंने जो इसमें सेट की है वो बिल्कुल सेट हो चुकी है और इस विंडो इंस्टॉल हो चुकी है और उसकी विंडो की स्पीड भी अच्छी आ रही है। तो अब मैं इसकी थोड़ी क्लोजिंग है, सिस्टम को मैंने भी प्रॉपर बंद नहीं किया तो वो मैं क्लोज कर देता हूँ। कीबोर्ड के लॉक होते हैं, लॉक आपने ओपन कर लेना। इसमें 4 लोग आपको देखने को मिलेंगे। किसी भी स्क्रू ड्राइवर से आप इसे सेफली जब ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको कीबोर्ड ही ओपन करना है, क्योंकि कीबोर्ड के नीचे यहाँ पर स्क्रूज होते हैं, ये वाले स्क्रू ड्राइवर स्क्रू होते हैं, तो ये फिट करने आते हैं। इसकी बैक की जो कीज है स्क्रू है वो ये मैंने इसकी DVD सेट कर दिया, लेकिन मुझे DVD का ये जो कवर होता है बाहर का ये मुझे कैडी के साथ फिट करना है। इस कैडी के ऊपर फिट होगा क्योंकि अब तो कैडी लगनी है ना इसके अंदर, तो इसके ऊपर लगाने के लिए पहले तो इसको DVD को मुझे खोलना पड़ता है। तो मैं इसको DVD को एक बार इसको फिट करके ऑन कर रहा हूँ। ऑन करने के बाद इसका जो बटन है वो प्रेस के लिए खुल गया, इस तरह से बाहर निकाल दें और लैपटॉप को बंद कर दें। उसके बाद आपको ये खोल लेना है, ये लॉक होते हैं, यहाँ से खोल के इसको हमें इसके ऊपर फिट करना है। मैं फिट कर रहा हूँ, लॉक होते हैं, प्यार से खोल लेना, टूटना नहीं चाहिए। इस कैडी के अंदर लग जाएगा। इस तरह से आसानी से फिट हो जाएगा। उसके बाद आप इसे इसके अंदर इंसर्ट करें। तो ये मैंने अब फिट कर दिया। तो ये आपका लैपटॉप रेडी है। तो इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।